दोस्तों, मैं गुलरेज उस्मानी वेलकम करता हूं आपका बजीज़ बर्ड एंड ब्यूटी चैनल में। और उम्मीद करता हूं कि आपके बर्ड्स भी अच्छे होंगे और आप उनका अच्छे से ख्याल भी रख रहे होंगे। तो दोस्तों, आज का टॉपिक ये है कि बजीज़ जब बच्चों पर हों तो उन्हें कौन सा फूड दिया जाए, खाने में क्या दिया जाए। जब बजीज़ बच्चों पे नहीं होते हैं तो उनको आमतौर से सॉफ्ट फूड कम दिया जाता है और दाना दिया जाता है, सीड मिक्स दिया जाता है और सॉफ्ट फूड थोड़ा सा कम दिया जाता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि मैं क्या देता हूं बजीज़ को जब बजीज़ बच्चों पर होते हैं या बजीज़ के बच्चे निकले हुए होते हैं तब। तो ये देखिए दोस्तों, मैं क्या क्या देता हूं अपने बजीज़ को, वो मैं बताता हूं आपको। सॉफ्ट फूड में ये दलिया है, गेहूं का दलिया है, जिसे कहीं कहीं पे गंदुम भी बोलते हैं, जिसकी हम रोटी पका के खाते हैं, चपाती बनाई जाती है जिसकी। ये गेहूं का दलिया भी मैं बजीज़ को देता हूं और ये अपने बच्चों को बड़े शौक़ से खिलाते हैं। और दलिया बहुत पतला नहीं होना चाहिए, बस ऐसा दलिया। ये देखिए आप। वैसे मैं ज़्यादातर चावल देता हूं और दलिया भी दे देता हूं और भीगा हुआ गेहूं भी देता हूं, लेकिन ज़्यादातर चावल ही देता हूं, बॉयल राइस। तो दोस्तों, ये गेहूं भीगा हुआ है और ये देखिए आप, मैंने इसे पानी में भिगा दिया है। जब तक ये गल नहीं जाए इसको तब तक भिगाना है। ये नाखून आप दबा के देखेंगे तो ये नाखून अंदर तक चला जाना चाहिए नाखून। अभी ये गला नहीं है। तो इसका सही तरीका ये है भिगाने का कि इसको आप रात में भिगा दें, जब सोते वक्त सोते हैं तब भिगा दें और दूसरे दिन इसे ना दें। दूसरे दिन सिर्फ इसका पानी बदल दें आप। ये जो पानी होता है ये फेंक के दूसरा पानी डाल दें इसमें। और फिर तीसरे दिन सुबह से दे दें। तो तीसरे दिन जो है बहुत अच्छा से गल जाता है ये। तो चाहे तो दूसरे दिन भी दे दें अगर गल जाए तो। तो दोस्तों, ये बजीज़ के लिए मैं गेहूं भी देता हूं, ये इस तरह से भीगे हुए। और दोस्तों, ये चावल हैं, घर में यूज़ करने वाले डेली यूज़ वाले चावल हैं, तो ये भी देता हूं मैं बजीज़ को। बॉयल राइस हैं ये। और देखिए, ये बॉयल राइस, ये भी बजीज़ के लिए बड़े फ़ायदेमंद होते हैं। तो दोस्तों, मैं देता हूँ चावल, बॉयल राइस देता हूँ एक दिन। और फिर दूसरे दिन देता हूँ गेहूँ, भीगे हुए गेहूँ, गंदुम भी जैसे बोलते हैं कुछ जगहों पे, तो मैं वो भीगे हुए गेहूँ देता हूँ। और फिर तीसरे दिन देता हूँ, फिर चावल दे देता हूँ तीसरे दिन। और फिर चौथे दिन दलिया देता हूँ, गेहूँ का दलिया। पाँचवें दिन जो है फिर मैं चावल दे देता हूँ। और छठे दिन भुट्टा दे देता हूँ मैं, और ब्रेड दे देता हूँ, भुट्टे के साथ ब्रेड दे देता हूँ। और उसके अलावा भी जैसे कि भीगे हुए गेहूँ भी दे देता हूँ। और फिर सातवें दिन चावल दे देता हूँ। इस तरह से ज़रूरी नहीं है कि पूरे क्रम से ही दूँ मैं, कि पहले दिन भुट्टा और दूसरे दिन चावल और तीसरे दिन गेहूँ। बहरहाल ये कि एक न एक दिन बदल बदल के ये सातों दिन एक एक चीज़ देता हूँ मैं, सातों दिन सॉफ्ट फूड देता हूँ। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि सॉफ्ट फूड रोज़ देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए और नुकसान देता है ऐसा लोग कहते हैं। तो मुझे तो ऐसा नहीं लगता है, क्योंकि जब बर्ड्स बच्चों पे होते हैं तो उनको एनर्जी की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तब आप उन्हें सॉफ्ट फूड देते हैं तो उन्हें चर्बी लगने का, नुकसान होने का कोई डर नहीं होता है। उन्हें एनर्जी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, वो सब हज़म हो जाता है और ज़्यादा बच्चों को खिलाते हैं और ख़ुद भी खाते हैं वो। तो इसलिए सॉफ्ट फूड का कोई नुकसान नहीं होता है। मैं तो सातों दिन देता हूँ और आप देखिए कि मेरे बच्चे भी अच्छे से बाहर निकल जाते हैं बड़े होके। और अभी भी मेरे 9-10 बच्चे जो हैं बड़े होके बाहर निकले हुए हैं। तो दोस्तों, इस तरह से जो सॉफ्ट फूड में देता हूँ तो वो तो अपनी जगह देता ही हूँ। उसके अलावा जो सीड मिक्स होता है वो हमेशा पिंजरे में रखा ही रहता है, सीड मिक्स। तो दोस्तों, अब ये बात हो गई कि सॉफ्ट फूड हमने दे दिया, सब कुछ कर दिया। अब उसके बाद फीडिंग करा रहे हैं पेरेंट्स, और ये भी देखना पड़ता है कि फीडिंग करा भी रहे हैं कि नहीं करा रहे हैं। हर रोज़ कॉलोनी में जाके चेक करता हूँ कि पेरेंट्स फीडिंग करा रहे हैं कि नहीं करा रहे हैं। तो उसमें क्या होता है कि कुछ ऐसे होते हैं बच्चे जो कि नहीं खा पाते हैं, या कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो कि अपने बच्चों को फीडिंग नहीं करा पाते हैं। तो मैं जाके देखता हूँ और फिर उनको बच्चों को फीडिंग करा देता हूँ। तो फीडिंग कराने के लिए ये आप लोग अगर जानते होंगे, जो लोग कराते होंगे, और जो भाई नहीं जानते हैं उनको मैं बता रहा हूँ, नए लोग। तो ये सिरिंज जो आती है इंजेक्शन लगाने की, ये वो सिरिंज है
और इसमें ये साइकिल का वाल्व जो होता है, तो साइकिल का वाल्व जो होता है वो है ये, और सीरिंज है। तो इससे इसमें लगा के और बच्चे की मैं बताऊंगा किसी दिन, फीडिंग का भी आपको बताऊंगा कि किस तरह से कराते हैं। तो इसको चोंच के अंदर करके ज़बान के ऊपर अंदर हलक में करके और इसको दबा देता हूँ, तो ये फीडिंग हो जाती है। और फीडिंग का भी मैं किसी दिन वीडियो बना दूंगा आपको। तो ऐसा 2-3 बच्चों के साथ होता है पूरी कॉलोनी में जो कि कम खा पाते हैं, तो उनको फीडिंग करा देता हूँ, जाके उसी वक्त भर ले जाता हूँ साथ में फीडिंग का सामान। तो आइए दोस्तों, मैं दिखाता हूँ बच्चे जो बाहर निकल आए हैं, उन बच्चों को मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी 9-10 बच्चे बाहर निकले हैं, तो देखिए मैं बताता हूँ आपको। तो ये देखिए दोस्तों, मजीज़ अपने बच्चों को फीडिंग करा रहा है। और सॉफ्ट फूड जो मैंने रखा है, गेहूँ गंदुम रखा है, उस साइड ट्रे में गंदुम ही रखा हुआ है। और वो कितने शौक़ से खा रहे हैं और अपने बच्चों को खिला रहा है। और ये आप देख रहे होंगे, ये कटोरे में जो बैठा हुआ है सुरमई कलर का, ये बच्चा ही है, बाहर आ चुका है। ये इसे 4-5 दिन हो गए बाहर आए हुए। तो इस तरह से कुछ बच्चे बाहर निकल चुके हैं। और मैं और बताता हूँ आपको जो बच्चे बाहर निकले। ये देखिए, एक बच्चा ये बैठा हुआ है जाली में, सफ़ेद कलर का बच्चा है। ये बैठा हुआ है। और एक बच्चा ये बैठा हुआ है, सो रहा है। और एक बच्चा ये बैठा हुआ है, ये देखिए, ये बच्चा ही है। इसकी पिंक नोज़ दिख रही है, इसलिए बच्चा ही है। और बच्चे की पहचान एक और होती है कि उसके सर पे धारियाँ होती हैं। ये देखिए, धारियाँ हैं इसके सर पे। और बाकी जो एडल्ट होते हैं तो उनके सर पे धब्बा टाइप होता है, फ्लैट हो जाता है, धारियाँ ख़त्म हो जाती हैं। और दोस्तों, बच्चे हैं जब तक 15 दिन तक हरी सब्जियां ना ही दें तो अच्छा है। कम से कम 15 दिन पालक, धनिया वगैरह मैं भी नहीं दे रहा हूं आजकल। तो ये देखिए दोस्तों, ये अभी हमने जिस बच्चे को देखा था सुरमई कलर का, ये वही बच्चा है। और अभी ये दाना खा रहा था और अब ये सॉफ्ट फूड खा रहा है। और उसके बाजू में बैठा है पीला वाला, ये भी बच्चा ही है। तो सॉफ्ट फूड जो होता है तो ये माँ बाप ले जाके तो खिलाते ही हैं। जो बच्चे बाहर निकल आते हैं वो भी सॉफ्ट फूड खाते हैं। तो देखा ही आपने उसको। तो दोस्तों, दाना और सॉफ्ट फूड रखने के बाद भी हमें कॉलोनी में जाके चेक करना चाहिए कि पेरेंट्स बच्चों को फीडिंग करा रहे हैं ढंग से कि नहीं करा रहे हैं। और वैसे भी चेक करना चाहिए। मैं तो एक दिन बीच या रोज़ जाके चेक करता हूँ, बल्कि रोज़ ही जाके चेक करता हूँ। मैं तो एक दिन बीच भी कर सकते हैं, क्योंकि होता क्या है कि अगर आप 1-2-3 दिन जैसे चेक नहीं करते हैं या कुछ टाइम ज़्यादा हो जाता है तो उसमें कोई बच्चा मर जाता है, तो वो ख़राब होने लगता है, स्मेल आने लगती है, गंदगी फैलती है और इन्फेक्शन लगने का डर रहता है दूसरे बच्चों को भी। और बच्चों के पैरों में बीटें लग जाती हैं, तो एक दिन बीच अगर बच्चों के पैरों में बीटें लगी हों तो उनको भी साफ़ कर देते हैं। तो इस तरह से कॉलोनी में घुस के देखना ज़रूरी होता है। हर रोज़ मैं तो देखता हूँ और एक दिन बीच सफाई भी कर देता हूँ। जो मटकियाँ ख़राब होती हैं, गंदी होती हैं, तो उनकी सफाई कर देता हूँ। वैसे मेरी तो इस बार मटकियाँ गंदी हुई नहीं, और 1-2 ही मटकियाँ मुश्किल से गंदी थी। और फिर एक बात और भी होती है कि जो मटकी डाउटफुल होती है, जिसमें बच्चे मर रहे होते हैं, तो उसमें रोज़ भी देखना चाहिए। भले ही आप रोज़ पूरी मटकियों को ना देखें, लेकिन जो मटकियाँ आपकी नज़र में हैं कि इन मटकियों में ख़तरा है और बच्चे मर सकते हैं, तो उनमें ज़रूर देखें कि जो, या फिर जिन जोड़ों की लड़ाई हो रही है आपस में, उन जोड़ों की मटकियाँ भी ज़रूर देखें। तो ठीक है दोस्तों, आज मैं आपको बच्चों के फूड के बारे में ही बता रहा था कि किस तरह से सॉफ्ट फूड देता हूँ मैं जब मजीज़ के बच्चे होते हैं। तो ठीक है, इजाज़त दीजिए, फिर अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी।